हेलो दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं। हाँ, रिंगटोन कैसे लगाएंगे। सर ही भुला जा रहे हैं, ज़्यादा याद नहीं हो पाएगी अब। कोई बात तो नहीं है। तो अपना रिंगटोन लगाने से पहले आप मोबाइल पे स्क्रीन पे आ जाना है, फिर उस पर जाना है, इस पर रिंगटोन आप पुचुक करना है। पुचुक बात करने के बाद टिप दीजिए, तब ये खुल जाएगा। फिर इस पर पुचुक करना है, पुचुक कर लेंगे, फिर आप तो ये खुल जाएगा। ये जो भी आप करना है हम ये करेंगे। फिश पे क्लिक कर देना है, पुचुक। ये हो गया तो रिंगटोन फिश। ये टिपें तो हो गया। देखिए, और ज़्यादा वीडियो देखने में लाइक और सब्सक्राइब हम जरूर दिखाएंगे। लाला।